बादल से अभी सफर कर हट गए हैं बादल। ऐसा लग रहा है जी आसमान वहीं तक है, बस खत्म है, ऐसा ना, ऐसा मतलब देखने में नहीं लग रहा आपको उधर तो बादल थे जी? दुनिया का वो जी फिर भी आसमान कितना ऊंचा है ना, देखिए तो ऐसा लग रहा नहीं, मेरी लास्ट इनफ है ना, ये जो बड़ा वाला है। अब एकछिनमा आउँछ दिसो भएपछि सिङ स्यान्ड जस्तो कि स्यान्ड जस्तो होइन छैन हो त्यतिखेर मान्छे भए चाहिँ त्यही हुन्छ त्यतिखेर इतना नजदीक पहाड़ नागरकोट में कभी देखे नहीं जी, नागरकोट तो कुछ है ही नहीं, बेकार है इसके सामने ना जी।